मैं करना ही पड़ेगा। हाँ अपना ये सीधा मैं बंदे की मना बात बात खड़े ये यार डिजाइन आके मैं कर इट्ठा ही कहनी मैं क्या बात ये घरेलू गैरेज का ना लेटा हो सी ये वो कार है टैक्सी की कार है प्रॉपर्टी हो से चौकी दी मिल से को